إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه أقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين برادران اسلام ہم سب اس بات کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ توحید کے بعد اگر اس کسی عبادت کا سب سے زیادہ درجہ اسلام میں بڑا ہوا ہے تو وہ نماز ہے۔ نماز اسلام کے ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے، اور وہ رکن ہے کہ جس کے ترک کرنے پر بسا اوقات آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، نکل جاتا ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم میں اور کافروں میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے، اور آپ نے یہ بھی کہا کہ جو آدمی نماز پڑھتا ہے، نماز کا اہتمام کرتا ہے، اذان دیتا ہے، اس سے قتال نہیں کیا جائے گا۔ تو نماز کی جو اہمیت ہے وہ ہم سب پر واضح ہے، عیاں ہیں۔ اس کے باوجود نماز کے تعلق سے بہت ساری غلطیاں بعض مسلمانوں سے ہوتی ہیں، انہی غلطیوں کی میں آج آپ کے سامنے نشاندہی کرنے کی کوشش کروں گا۔ نماز تو پڑھتے ہیں یا نماز کا اہتمام تو کرتے ہیں، لیکن نماز پڑھنے کا طریقہ، نماز پڑھنے کی کیفیت وہ نہیں جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان کی ہے۔ اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اہتمام کریں کہ نماز ان کی ویسی ہو جیسے آپ نے پڑھا، ویسی ہو جیسے آپ نے سکھایا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ نماز تو پڑھتے ہوں، محنت تو کرتے ہوں، لیکن بلا اجر، بلا ثواب، بلا فائدہ۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث میں فرمایا کہ مسلمان نماز پڑھنے والے بسا اوقات کسی انسان کو ایک ثلث ثواب ملے گا، کسی کو ربع ایک تہائی ثواب ملے گا، کسی کو آدھا ملے گا، کسی کو نماز کا آٹھواں حصہ ملے گا، اور کوئی نماز پڑھتا ہے لیکن بلا اجر کچھ نہیں ملے گا۔ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان نماز تو پڑھتا ہے لیکن نماز پڑھنے کے بعد بھی اجر اور ثواب سے محروم ہو، اس کی نماز باطل نہ ہو جائے، بیکار نہ چلی جائے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک صحابی داخل ہوئے، صحابی نے نماز ادا کی، نماز کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، سلام کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دیا اور پھر فرمایا ارج فصلی فانک لم تصلی، کہ تم جاؤ دوبارہ نماز پڑھو، اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی ہے۔ صحابی نماز پڑھ کر آ رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے فرمایا کہ تم جاؤ دوبارہ نماز پڑھو، اس لیے کہ تم نے نماز پڑھی۔ نماز تو تم نے ارکان تو ادا کر لیا، نماز کی ہیئات، کیفیات، اعمال تو ہیں، لیکن اس کے باوجود تم نے نماز نہیں پڑھی۔
सहाबी गए, दोबारा नमाज पढ़ा, फिर आए, सलाम किया, तो नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने फरमाया कि जाओ दोबारा नमाज पढ़ो, इसलिए कि तुमने नमाज नहीं पढ़ी। फिर जाते हैं, फिर नमाज पढ़ते हैं, नबी अलैहिस्सलाम सलाम के पास आए तो वही जुमले आपने कहे, इरजे फसल्ली फइन्नक लम तुस, कि जाओ नमाज पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। सहाबी फरमाते हैं कि या रसूलुल्लाह, इससे अच्छा मैं नमाज नहीं पढ़ सकता, इससे बेहतर मेरे पास नमाज का तरीका नहीं है, आप मुझे बताइए कि नमाज कैसे पढ़ो, कैफियत क्या है, किस तरीके से नमाज अदा करनी है। नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने सहाबाई को तरीका सिखाया, बताया कि नमाज कैसे पढ़नी। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, कहीं ऐसा ना हो कि हम आमाल तो अदा कर रहे हैं, हयात है, कैफियात है, लेकिन हमारी नमाज नहीं हो रही और हम बिना नमाज अपने घरों को वापस जा रहे हों। इसीलिए जरूरत इस बात की है कि हम अपनी नमाजों का जायजा लें। सबसे पहली गलती जो मुसलमानों से होती है, कभी नमाज अदा कर देना और कभी छोड़ देना, नमाज का कभी एहतमाम कर लेना और कभी एहतमाम ना करना, और नमाज को हल्के में लेना, आसान समझना कि चाहे अदा कर लो चाहे छोड़ दो, इस्लाम पर ईमान में कोई फर्क आने वाला नहीं, वो तो मुसलमान बाकी रहेगा, ये समझकर नमाज को हल्का लेना और कभी अदा करना, कभी तर्क कर देना। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने नमाज छोड़ने वाले को काफिर कहा, कि नमाज का तर्क करने वाला काफिर है, और जो कभी पढ़ता है कभी छोड़ देता है। सहाबी नबी अलैहिस्सलाम सलाम से बयान करते हैं कि ऐसे इंसान के ताल्लुक से फरमाया कि अल्लाह ताला के पास उसके लिए कोई बुरहान और कोई अहद पैमान नहीं होगा, अल्लाह चाहे तो अजाब दे, चाहे तो अल्लाह माफ कर दे, कभी छोड़ने वाला कभी। लेकिन जो हमेशा छोड़ने वाला है, हमेशा नमाज न पढ़ने वाला, उसके काफिर होने में कोई शुबा नहीं कि वो काफिर है। बस औकात ईदेन की दो नमाजें पढ़ लेते हैं, कुछ मुसलमान ऐसे भी हैं कि जुमा में आ जाते हैं, बाकी नमाजें सब गोल, बाकी नमाजें सारे फौत, सारी छोड़ दिया, समझ लिया कि जुमा की नमाज पढ़ लिया तो मुसलमान है, ईदेन की नमाज का एहतमाम कर लिया तो मुसलमान है। मेरे दोस्तों, ऐसा आदमी मुसलमान नहीं, नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने उसको काफिर कहा है। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया अकीमुस्सला, नमाज को कायम करो, वला तकूनू मिनल मुशरिकीन, और अपना शुमार मुशरिकों में न करो। क्या मतलब? नमाज कायम करने वाला मुशरिक नहीं है, और जो नमाज कायम न करे वो मुशरिक है। अकीमुस्सला, नमाज कायम करो, वला तकूनू मिनल मुशरिकीन, और मुशरिकों में से न हो जाना। नमाज का कायम न करने वाला गोया मुशरिक है। तो लिहाजा मुसलमानों को चाहिए कि मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमान जारी किया है उस पे गौर फिक्र करें और नमाज का एहतमाम करने की कोशिश करें। दूसरी जो गलती होती है नमाज के सिलसिले में, कि बसा औकात अदान हो जाती है, अजान हो जाने के बावजूद, अजान की आवाज सुनने के बावजूद नमाज की तरफ आने में कोताही करना, सुस्ती करना, काहिली से काम लेना, और बसा औकात मस्जिद में आ भी गया तो मोबाइल में अपने आप को इतना मसरूफ कर लेते हैं कि सुनन और नवाफिल की तरफ तवज्जो नहीं होती। मेरे दोस्तों, अजान सुनने के बाद मस्जिद की तरफ आ जाना और सारी चीजों को तर्क कर देना, ये वाजिब है, ये जरूरी है। हमने अजान सुन ली, अजान सुनने के बाद मस्जिद की तरफ बसा औकात आने की तौफीक नहीं होती। अगर घर में सुन्नतें पढ़ता है कोई इंसान तो कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन सुन्नतें घर में नहीं पढ़ता
किसी काम में मसरूफ है, ऐसा आदमी जो अपने आप को काम में मसरूफ रखे हुए है, अजान सुनने के बाद अपने काम को तर्क नहीं किया, बसा औकात गुनहगार हो सकता है। इंसान को चाहिए कि सारे कामों को तर्क कर दे, छोड़ दे, अजान की आवाज सुनने के बाद फौरन मस्जिद की तरफ आने का एहतमाम करे। यह मुसलमान का अव्वलीन फरीदा है अजान सुनने के बाद। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, और पहली सफ में बैठने का एहतमाम करना, उसकी अहमियत आज हमारे अपने दिलों से निकल गई है। पहली सफ बसा औकात खाली होती है, आते हैं दूसरी सफ में, तीसरी सफ में, और बसा औकात मस्जिद के अखीर में बैठे हुए होते। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर इंसान को मालूम हो जाए कि पहली सफ की अहमियत कितनी है, उसको हासिल करने के लिए आपस में झगड़ने लगेंगे, और उस झगड़े का तस्विया बसा औकात कुरे से निकालने की जरूरत पेश आएगी, कुरे की हाजत पेश आएगी। अगर मालूम हो जाए कि पहली सफ में नमाज अदा करने का मर्तबा क्या है, उसका दर्जा क्या है, उसकी फजीलत क्या है, कोशिश करें, इंसान हासिल कर सकता है। सलफ बसा औकात पहली सफ में नजर आते और अपने आप को इमाम के पीछे हमेशा रखते और कहते कि 40 साल, कोई 30 साल, कोई 20 साल कभी मैंने हालत नमाज में इमाम के अलावा किसी और मुक्तदी की पीठ नहीं देखी। 40 साल तक कोई पहली सफ का एहतमाम करे, 40 साल तक कोई आदमी किसी मुक्तदी की पीठ न देखे। अगर हम कोशिश कर लें, बसा औकात ज्यादा से ज्यादा एक दिन दो दिन कर सकते हैं, लेकिन 40 साल तक सलफ कोशिश किया करते थे। इसलिए हम मुसलमानों को अजान होने के फौरी बाद कोशिश ये करनी चाहिए कि मस्जिद आ जाएं, और मस्जिद में आकर सुनन और नवाफिल अदा करने के बाद नमाज के इंतजार में बैठ जाएं, बेकार चीजें तर्क कर दें। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आदमी मुसलमान मस्जिद में आ जाता है, बैठ जाता है, नमाज के इंतजार में है। आपने फरमाया कि उसको नमाज पढ़ने का अल्लाह सवाब देगा। अगरचे नमाज नहीं पढ़ रहा है, लेकिन मुंतजिर है कि नमाज के लिए इकामत होगी, इकामत के बाद मैं नमाज अदा करूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला उसको नमाज पढ़ने का अजर और सवाब अता करेगा। नमाज में जो गलतियां इंसान से सादिर होती हैं, उन्हीं गलतियों में से गलती बसा औकात ये है कि कोई आदमी मस्जिद में अपने लिए कोई जगह खास कर ले, कोई जगह खास कर ले, उसी जगह नमाज अदा करता है, उससे हटकर दूसरी जगह वो नमाज अदा नहीं करता, नमाज नहीं पढ़ता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युवत्तिम अर्रजुल फिल मस्जिद कमा युवत्तिम अलबाइर, के आदमी अपने लिए कोई जगह मस्जिद में ऐसे खास न कर ले जैसे ऊंट की जगह खास होती है। ऊंट जब चरने से वापस आ जाता है तो अपनी खास जगह पर बैठता है, खास जगह पर आराम फरमाता है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कोई आदमी जिस तरह ऊंट की जगह खास होती है, वैसे कोई आदमी अपने लिए मस्जिद में जगह को खास ना करे, खास ना बनाए, कि उसी जगह बैठता है और वही नमाज अदा करता है। उलमा ने उसकी हिकमत बयान की कि बसा औकात ये शोहरत और रिया और नमूद का एक जरिया बन जाता है, और दूसरी वजह यह बयान करते हैं कि तरगीब दी गई है शरीयत इस्लामिया में कि कसरत के साथ जब नमाज पढ़ता हो, नमाज अदा करता हो, तो जगह तब्दील कर ले, इसलिए कि वो सारी जगह जहां पर वो इबादत करता है, नमाज अदा करता है, कल कियामत के दिन रब के दरबार में गवाही पेश करेगी, गवाही देंगी अगर फर्ज एक जगह अदा करता है। उलमा कहते हैं बेहतर है, अफजल यह है कि उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह सुन्नत अदा कर, क्यों, दो जगह नमाज हो जाएगी और दो जगहों की गवाही अल्लाह के सामने पेश होगी, यह ज्यादा बेहतर है इंसान के लिए। इसी तरीके से नमाज में जो गलतियां की जाती हैं, लिबास के सिलसिले में इतनी गलतियां मुसलमानों से सरजद होती हैं
कि उसका शुमार नहीं होता। नमाज तो पढ़ता है, लेकिन नमाज के लिए शरीयत ने जो लिबास मुकर्रर किया है मर्द के लिए और नमाज के औरत के लिए जो लिबास मुकर्रर किया है, उस लिबास को छोड़कर या उसकी मुखालफत करते हुए नमाज अदा करना, बसा औकात नमाज बातिल हो जाती है। एक है लिबास खारिज सलात, नमाज के बाहर एक इंसान का लिबास है मर्द का। शरीयत इस्लामिया ने हद मुकर्रर की कि नमाज के बाहर जो इंसान का आदमी का लिबास है मर्द का लिबास है, नाव से लेकर घुटने तक छुपाना जरूरी वाजिब है। नाव से लेकर घुटने तक का हिस्सा छुपा हुआ होना चाहिए, यह नमाज में नहीं, यह खारिज नमाज। नमाज में आदमी जब नमाज पढ़ने के लिए आता है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो वाजिब है नाव से लेकर घुटने तक ये तो छुपाना जरूरी है, लेकिन उसके साथ कंधों को ढांक कर रखे, उसका कंधा खुला हुआ ना हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में का कोई आदमी इस हालत में नमाज अदा न करे कि उसका कंधा खुला हुआ हो, अपने कंधे को खुला रखकर नमाज अदा न करे, नमाज न पढ़े, कंधे को ढांकना जरूरी है। और औरतों के लिए शरीयत इस्लामिया ने हालत नमाज में जो लिबास मुकर्रर किया, औरत का मुकम्मल बदन छुपा हुआ होना चाहिए सिवाय चेहरे और हथेलियों के। हथेली और चेहरे के अलावा औरत का मुकम्मल जिस्म हालत नमाज में छुपा हुआ होना चाहिए। औरत के बाल दिखाई दें, नमाज बातिल हो जाएगी। जिस्म का कोई हिस्सा दिखाई दे, नमाज बातिल हो जाएगी। औरत को मुकम्मल जिस्म छुपाना जरूरी, हत्ता के सर को ढांकना, सिवाय दो चीजों के, एक उसका चेहरा और उसकी हथेलियां। और बाद उलमा ने कहा कि कदम का निचला हिस्सा, ऊपरी कदम को औरत ढांक कर रहेगी, छुपा कर रहेगी, और निचला जो हिस्सा होता है वो खुला होता है। उसके अलावा अगर जिस्म का कोई हिस्सा जाहिर होता है, दिखाई देता है, तो औरत की नमाज बातिल हो जाएगी। आप देख लें कि कितनी ख्वातीन इस्लाम है इस तरह पर नमाज अदा करती है। बसा औकात हिंदुओं के साथ जिंदगी गुजारते गुजारते मुसलमानों ने उनके लिबास को अपना लिया है, इख्तियार कर लिया है, और औरतों का जो लिबास है वो बसा औकात टखने से ऊपर आ जाता है और पैर दिखाई देने लगते हैं। और बसा औकात साड़ियों का इस्तेमाल करती हैं, इसी हालत में नमाज पढ़ती हैं, और जिस्म का कुछ हिस्सा दिखाई देता है। इस हालत में अगर खातून इस्लाम नमाज अदा करती है तो उसकी नमाज बातिल है, वो नमाज दोहराएगी, क्योंकि उसकी नमाज सही नहीं है। इसीलिए मुसलमानों को चाहिए कि लिबास का एहतमाम करें हालत नमाज में। जो शरीयत इस्लामिया ने लिबास बयान किया उसका एहतमाम करें, और मर्द अपने कंधे को छुपा कर ढांक कर नमाज अदा करें, और औरतें अपने मुकम्मल जिस्म को ढांक कर नमाज अदा करें। इसके अलावा अगर वो कोई और लिबास इख्तियार करती हैं तो नमाज बातिल हो जाएगी। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, शरीयत इस्लामिया ने सतर को छुपाने को वाजिब करा दिया कि शर्मगाह दिखाई ना दे, जिस्म का कोई हिस्सा दिखाई ना दे, जिस्म का रंग कपड़े के अंदर से नजर ना आए। लेकिन आज कुछ नौजवान और औरतें इतना बारीक लिबास इस्तेमाल करती हैं कि जिस्म के अंदर के आवा का रंग दिखाई देने लगता है। कपड़ा तो पहने हुए हैं लेकिन बावजूद इसके जिस्म का हिस्सा दिखाई देता है, नजर आता है। इस किस्म का लिबास पहनकर कोई मर्द कोई औरत अगर नमाज अदा करती है, इमाम शाफी रहिमहुल्ला और दीगर अइमा ने फरमाया कि उसकी नमाज बातिल हो जाएगी, उसकी नमाज सही नहीं होगी। और आप देख लें कितने नौजवान हैं, कितनी ख्वातीन इस्लाम हैं, बारीक लिबास पहनकर नमाज पढ़ती हैं जिससे जिस्म का हिस्सा दिखाई देने लगता है। नबी अलैहिस्सलाम ने कुछ औरतों के ताल्लुक से खबर दिया था, बताया था
कि मैंने दो किस्म की औरतों को जहन्नम की अपनी जिंदगी में नहीं देखा, जहन्नमी हैं लेकिन मैंने उनको अपनी जिंदगी में नहीं देखा। एक किस्म की बयान करते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिबास तो पहनी हुई होंगी लेकिन इसके बावजूद बरहना नजर आएंगी। लिबास तो है जिस्म पर लेकिन इतना बारीक इतना पतला कि बसाओ का जिस्म दिखाई देने लगता है, बरहना नजर आती है। ये औरतें जहन्नमी हैं। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, इंसान को कोशिश करनी चाहिए कि लिबास ऐसा हो कि जिस्म का कोई हिस्सा दिखाई न दे, और बसाओकात इतना तंग और इतना टाइट लिबास इस्तेमाल करते हैं कि जिस्म के आज़ा की साख उसकी बनावट बावजूद कपड़ा मोटा होने के दिखाई देने लगती है कि हजम कितना है, आज़ा के हजम दिखाई देने लगता है। उलमा ने कहा कि अगर इस तरह नमाज पढ़ता है हो सकता है नमाज सही हो जाए लेकिन अजर में सवाब में उसकी कमी वाकई हो जाएगी। और आपने देखा होगा कि बहुत सारे नौजवान टी शर्ट और जींस पहनकर नमाज अदा करते हैं और टी शर्ट इतना मुख्तसर होता है, रुकू में जाते हैं सजदा करते हैं तो उनकी पीठ का आखिरी हिस्सा दिखाई देने लगता है, नजर आता है खुल जाता है। तो क्या अगर यह हिस्सा खुल जाए तो उनकी नमाज हो जाएगी? नबी अलैहिस्सलाम ने ढाकने का हुक्म दिया, कहा कि इसको छुपाना जरूरी है, बल्कि आपने कंधे को छुपाने को जरूरी करार दिया। हालत नमाज में अगर कंधा छुपाना जरूरी है तो पीठ का आखिरी हिस्सा खुलने पर नमाज कैसे हो सकती, नमाज कैसे सही होगी? लिहाजा जो नौजवान इस किस्म का लिबास पहनकर मस्जिद में आते हैं उनको सोचना चाहिए, गौर करना चाहिए कि नमाज पढ़ने के बावजूद उनकी नमाज बातिल है। इसी तरीके से नमाज में जो गलतियां वाकई होती हैं उन गलतियों में से एक गलती ये है कि टखने से नीचे अपने लिबास को रखकर नमाज अदा करना। मोमिन का इजहार हमेशा टखने के ऊपर होता है, कभी मोमिन अपने लिबास को टखने से नीचे नहीं रखता, चाहे नमाज की हालत हो या नमाज के बाहर हो, कभी टखने से नीचे अपने लिबास को नहीं रखता। लेकिन बसा औकात इंसान अपना लिबास ऐसे ही बना लेता है कि टखने से नीचे चला जाता है, इसी हाल में नमाज अदा करता है। नबी अलैहिस्सलाम ने उस आदमी को जो अपना लिबास टखने से नीचे रखकर नमाज अदा कर रहा था नमाज लौटाने का हुक्म दिया कि दोबारा तुम नमाज पढ़ो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस है, थलाथतुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा वला यंदुरु इलैहिम वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। तीन किस्म के लोग ऐसे बदनसीब हैं, ऐसे बदबख्त हैं कि अल्लाह ताला क़ियामत के दिन उनको अजाब देगा। क़ियामत में क्या अजाब होगा आप अंदाजा लगाएं, ला युकल्लिमुहुमुल्लाह अल्लाह उनसे बात नहीं करेगा, वला यंदुरु इलैहिम अल्लाह उनकी तरफ नहीं देखेगा, वला युज़क्कीहिम अल्लाह उनको पाक नहीं करेगा, वलहुम अज़ाबुन अलीम उनके लिए बड़ा दर्दनाक अजाब है, अल्लाह उनसे बात नहीं करेगा, अल्लाह उनकी तरफ नहीं देखेगा, अल्लाह उनको गुनाहों से पाक नहीं करेगा, उनके लिए बड़ा दर्दनाक अज़ाब है। ये अज़ाब बड़ा दर्दनाक क्यों? अल्लाह का बात ना करना गोया के एक किस्म की सजा है, अजाब है इंसान के लिए। अल्लाह गुफ्तगू कर ले, हो सकता है अल्लाह गुफ्तगू करने के बाद बंदे के गुनाहों को माफ कर दे, लेकिन अल्लाह बंदे से गुफ्तगू करना नहीं चाहता और अल्लाह देखना नहीं चाहता। आपने देखा होगा कोई इंसान किसी इंसान से नाराज होता है, नजर पड़ने के बावजूद अपनी नजर फेर लेता है, दूसरी तरफ कर लेता है, क्यों? नाराजगी उसको जाहिर करने के लिए, गुस्से को बताने के लिए कि मैं तुमसे गुस्सा हूं। अल्लाह ताला देखना गवारा नहीं करेगा, बात नहीं करेगा और उनको पाक नहीं करेगा। क्यों? इसलिए कि जन्नत में जाना है तो अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल होने से पहले बंदे को गुनाहों से साफ करता है, पाक करता है। अगर गुनाह से पाक नहीं होगा तो गोया कि जन्नत में नहीं जाएगा।
और उसके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अबू दर गिफारी रजी अल्लाह तआला ने इस हदीस को सुनकर सवाल किया, पूछा, खाबु व खसीरु मन हुम या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी ये लोग बर्बाद हो जाएं, ये लोग नुकसान उठाएं, ये कौन लोग हैं जिनको अल्लाह इस तरह का अज़ाब क़यामत के दिन देगा? तो नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने फरमाया, तीन किस्म के इंसान। अल-मुस्बिल, एक वो आदमी जो अपने लिबास को टखने से नीचे रखता है, टखने से नीचे रखता है, और ये टखने से नीचे रखना इतना मामूल हो गया है मुसलमानों में, बसा औकात उसको गुनाह नहीं तसव्वुर करते, अपने सोचा है इसको गुनाह नहीं समझते, गुनाह तसव्वुर नहीं करते। इंसान कोई गुनाह करता है, दिल में एहसास होता है कि गलती है, ये गुनाह का काम है, अगर ये एहसास हो तो बस औकात रुजू करेगा, अल्लाह की तरफ आएगा, कभी ना कभी तौबे की तौफीक होगी। लेकिन जो आदमी इसको गुनाह तसव्वुर ना करे, गुनाह ना समझे, उसको तौबे की तौफीक कैसे होगी, कब तौबा करेगा? इतना आम हो चुका है कि टखने से नीचे लिबास रखता है, गुनाह तसव्वुर नहीं करता। कहीं उन लोगों में शामिल ना हो जाए जिनके दिल के काले होने की खबर नबी अलैहिस्सलाम ने दी थी और फरमाया था कि दिल इतना काला हो जाएगा, बुराई को बुराई नहीं समझेगा, नेकी को नेकी तस्वीर नहीं करेगा। ये ईमान का आखिरी दर्जा होता है, बुराई को बुराई तस्वीर करना। अगर इंसान बुराई को बुराई भी न समझे, तसव्वुर न करे, तो गोया कि उसके दिल से ईमान निकल चुका है, खत्म हो चुका है। पहला वो आदमी अल-मुस्बिल, जो अपने लिबास को, अपने इजार को, अपने पैजामे को, अपने लुंगियों को टखने से नीचे रखता है। और दूसरा वो आदमी जो खर्च करता है, अल्लाह के रास्ते में देने के बाद, खर्च करने के बाद एहसान जताता है कि मैंने दिया, मैंने किया, मेरी वजह से फला पल रहा है, जिंदगी गुजर रही है, खर्च करने के बाद एहसान जताना। और तीसरा वो आदमी झूठी कसम खाकर अपने सामान को बेचने वाला, फरोख्त करने वाला, अल्लाह ताला इन लोगों को कयामत के दिन चार तरह का अज़ाब देगा, उनसे बात नहीं करेगा, उनसे उनकी तरफ नहीं देखेगा, उनको गुनाहों से पाक नहीं करेगा, और उनके लिए बड़ा दर्दनाक अज़ाब है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मा असफल मिनल काबैन मिनल इजार फफिन नार, आदमी का जो हिस्सा टखनों से नीचे होगा वो जहन्नम में जलेगा, जहन्नम की आग में जलेगा। इसलिए इंसान को चाहिए कि नमाज की हालत में हो, खारिजे नमाज हो, हमेशा अपने लिबास को टखनों के ऊपर करे, टखनों से ऊपर रखे। ये मोमिन होने की निशानी है, मोमिन होने की अलामत है। और अगर टखनों से नीचे चला गया तो मेरे दोस्तों बहुत बड़ी वईद है जो मैंने आपके सामने रखी, नबी अलैहिस्सलाम ने सुनाई है। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, खालत नमाज में जो गलतियां इंसान से साजिर होती हैं कि बस औकात मस्जिद में आ जाता है, नमाज पढ़ने लगता है, लेकिन सुतरे का एहतमाम नहीं करता और समझता है कि मस्जिद में नबी अलैहिस्सलाम ने सुतरे का हुक्म नहीं दिया, यह हुक्म सिर्फ सहरा के लिए है, वहां जहां कोई आड़ ना हो, दीवार ना हो। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, नमाज जब इंसान मस्जिद में अदा करता है पहली सफ है, तो हो सकता है दीवार उसके लिए सुतरा बन जाए, लेकिन दूसरी सफ में नमाज पढ़ने वाला, तीसरी सफ में नमाज अदा करने वाला, पीछे खड़े होकर नमाज अदा करने वाला। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इंसान को चाहिए कि जब वो नमाज अदा करता है तो सुतरे का एहतमाम करे, सुतरे का एहतमाम करे। बसा औकात इंसान समझता है कि यहां गुजरने वाला कोई नहीं, सामने से आने वाला कोई नहीं, एहतमाम नहीं करता। मेरे दोस्तों, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हो सकता है कि सामने कोई आदमी ना हो, लेकिन आपने फरमाया कि शैतान तुम्हारी नमाज को सुतरा न होने की वजह से काट सकता है, शैतान तुम्हारी नमाज को खराब कर सकता है, शैतान से बचने के लिए सुतरे का इंसान को एहतमाम करना चाहिए, चाहे कोई आदमी हो ये कोई आदमी ना हो। नबी अलैहिस्सलाम ने इल्लत बयान की, ला यक्ता
सलातुका शैतान, कि तुम्हारी नमाज कहीं शैतान बर्बाद न कर दे, खत्म न कर दे। इसलिए जब भी तुम नमाज पढ़ते हो, नमाज अदा करते हो, तो सुतरे का एहतमाम करना चाहिए। मस्जिद में आ जाते हैं और बसा औकात आपने देखा होगा कि लकीर को सुतरा बनाते हैं, लकीर सुतरा नहीं हो सकती। और अगर किसी आदमी को आप सुतरा बनाकर नमाज अदा कर रहे हैं, वह आदमी चला गया और आप सुतरे से दूर हो गए, तो आपको चाहिए कि हालत नमाज में आप आगे आ जाएं ताकि सुतरे को पा सके, सुतरा आपको मिल सके। आगे आ जाना, पहली तीसरी सफ में आप नमाज अदा कर रहे थे, किसी आदमी को सुतरा बनाकर, किसी जरूरत से, किसी गरज से वो आदमी चला गया, तो आपको चाहिए कि आप आगे आ जाएं ताकि दीवार आपके लिए सुतरा बन सके। नबी अलैहिस्सलाम ने सुतरे का इस कदर हुक्म दिया कि बाद उलमा कहते हैं कि सुतरा रखना वाजिब है। वाजिब का मतलब ये हुआ कि अगर कोई मुसलमान तर्क कर दे, छोड़ दे, तो वो गुनहगार है, गुनाह का इर्तिकाब कर रहा है। और भी बहुत सारी गलतियां हैं जो हालत नमाज में भी होती हैं, खारिज नमाज भी होती हैं। इंशाअल्लाह अगले जुमात में मैं उन गलतियों को आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। और अपनी बात को ख़त्म करने से पहले एक ज़रूरी ऐलान है। आप जानते हैं कि इन दिनों रियासत कर्नाटक में बहुत सारी मूसलाधार बारिशें हो रही हैं, और बारिशें इतनी तेज़ हैं कि कई करियों को सैलाब ने तबाह कर दिया है। सैलाब की वजह से कई करिए तबाह हो गए। इंसान जो कल तक घर का सहारा लेकर जिंदगी गुजारता था, बेघर हो गया, और जो खुद देता था, आज मोहताज हो गया, गरीब हो गया। तो आपने इन हालात को देखा है, पढ़ा है, आपने जायजा लिया है। ये हालात आपके सामने हैं मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों। इन हालात को जिक्र करने का मकसद ये है कि आप जानते हैं कि रामनगरम में बहुत सैलाब ने बहुत ज्यादा तबाही फैलाई है, और बहुत सारे लोग खाने पीने को और कपड़ों के मोहताज हो गए हैं, और वो मदद के मोहताज हैं। आपसे गुजारिश है कि उन भाइयों की गरीबी और मोहताजी को अपने सामने रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए, अल्लाह ताला ने जो ताकत आपको दी है, इस्तेदात के मुताबिक आप उनका ताउन करने की कोशिश करें। और याद रखें, वल्लाहु फी औनी अल-अब्द मा कान अल-अब्द फी औनी अखी, बंदा अपने भाई की जब तक मदद करता है, तब तक अल्लाह की मदद उसके साथ होती है। अल्लाह की मदद तब तक शामिल हाल होती है जब तक बंदा अपने भाई की मदद करता है। लिहाजा मदद का हाथ आगे बढ़ाए, और उन भाइयों की जो कपड़ों को तरस रहे हैं, अनाज को तरस रहे हैं, गिज़ा को तरस रहे हैं, और अपने घर में इन चीज़ों के बगैर जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए हैं, उन भाइयों की मदद करना हमारा दीनी अखलाकी शरई फरीदा है। तो जो भाई ताकत रखता है, ताकत के मुताबिक उन भाइयों की मदद करने की कोशिश करे। रब करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को अपने लाचार, मजबूर और मोहताज मुसलमान भाइयों की मदद करने की तौफीक अदा फरमाए। अल्लाह ताला हम मुसलमानों को अपनी नमाजों को सही अदा करने की तौफीक अदा फरमाए। अल्लाह ताला हम तमाम की नमाजों को सुन्नत के मुताबिक बनाने की तौफीक अदा फरमाए। जब तक जिंदा रखे, ईमान और इस्लाम पर जिंदा रखे, मौत दे तो अल्लाह तौहीद और ईमान पर मौत अदा फरमाए, हुस्न खात्मा नसीब फरमाए, सोए खात्मा से बचाए, जन्नत में जगह दे, जहन्नम और कब्र के अज़ाब से बचाए। आमीन। व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह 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 रब्बिल आलमीन।